कोरोना डेज़ में हम ऑफिस जा नहीं सकते, लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन अभी वो वीडियो देख सकते हैं। जब मैं ऑफिस जाता था, बॉम्बे में ट्रैफिक था, मोटरसाइकिल निकालते थे, मज़ा आता था। तभी हमको वो अच्छा नहीं लगता था उतना, लेकिन अभी वो सब देखते हैं, वो माहौल, वो टाइम, और याद करते हैं कैसे हम जीते थे। शायद पता नहीं कब वैसा वापस चालू हो जाएगा, लेकिन तब तक के लिए आप लोग ये वीडियो देखिए। इट इज़ फ्रॉम माई होम टू ऑफिस माइंडस्पेस एरोली। मेरे घर से माइंडस्पेस एरोली तक का ये वीडियो है, तो आप देखेंगे मेरा डेली का ट्रैवल इस वीडियो में।